भाई साहब नॉइस का आईपॉड्स मंगाया था, देखो ब्लैक आईपॉड्स, और सालों ने मतलब ब्लैक स्टिकर दे दिया यार, दिखाई भी नहीं दे रहा है, दिख भी नहीं रहा है, नॉइज लिखा हुआ है जहाँ। नहीं, ये मजाक हो रहा है। वैसे भाई क्वालिटी वाइज हाँ सही है, मतलब 100 में से 60 दे देंगे। चल झूठा। और कॉलिंग के हिसाब से सही है, बस फुसिया के बात नहीं हो पाई गर्लफ्रेंड से। वॉइस जो है उसकी इतनी ज्यादा बढ़िया नहीं लग रही है, जैसा बेस होना चाहिए एकदम। अबे 999 में बच्चे की जान लोगे क्या बे? नहीं। हाँ तो भाई शुरू से एक बार अनबॉक्सिंग देख लो। आइए देखते हैं बैठ जाएगा। ये मिंत्रा ब्रांड है, मिंत्रा में कोई चीज़ गलत नहीं है तो ब्रांड नॉइस। ठीक है, मतलब बिल है। बिल ठीक है, पकड़ो भाई, लाओ। इसके अंदर देखिए मामला क्या है। इसमें एक बड़ा सीन है, बड़ी मजबूत सील है यार इसकी। फाड़नी पड़ेगी भाई, ये तोड़नी पड़ेगी। खुल गई। अरे ये तो वो क्या नाम है इसका, वो आप देखो। इसका नहीं, इसका नाम तो पता है ना, क्या नाम है इसका? के राहुल ऋषभ पंत। हाँ भाई, डिब्बा खुलेगा यूं, इसके अंदर से माल कैसा निकल रहा है, अंडा निकल आया भाई इसके अंदर से, तो अंडा निकल आया। वजन तो बहुत है यार इसमें। अबे चार्जिंग वार्जिंग है नहीं है? हाँ जल सब रहा है। है, कनेक्टेड हो गई।